अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज बनाएंगे चिकन वेजिटेबल कटलेट, जिसके लिए पोटैटो को हमने अच्छे मैश कर लिया, चिकन शैड कर ली, वेजिटेबल लिया है, कोरिएंडर लिया है। फिर हमने कुछ मसाले लिए हैं जिसमें है ब्लैक पेपर, वाइट पेपर, चिली फ्लेक्स, चिली पाउडर, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट और अच्छे से बाइंडिंग के लिए ब्रेड क्रम्स ऐड करें। इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे और यहाँ हमारा कटलेट्स का मिक्सचर बनकर तैयार है। कितनी ज़बरदस्त इसकी लुक आई है। उसके बाद हमने इसको ब्रेड क्रम्स में कोट करके फ्रिज में रखना है कुछ देर सेट होने के लिए। उसके बाद इसको फ्राई करना है। माशाल्लाह बहुत ही यमी और बहुत ही ईजी रेसिपी है ये। आप देख सकते हैं लुक कितना ज़बरदस्त है, ना हमारे ये कटलेट्स बिखरे ना ख़राब हुए। तो बहुत ही ईजी रेसिपी है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।